Okay, now steady state error means that once the system, the response of the system has entered into the steady state part of the response, that means वो एक particular desired output पे settle हो गया है, ठीक है? At that point of time, what is the error, or you can say what is the deviation between the actual output and the desired output? For example, मेरा desired output जो है वो 5 volts था, ठीक है? The at the output I want the value to be 5 volts. But what I observe is that my system gets settled at 4.8. That means there is a steady state error in my response, suppose of 0.2. That means कि 5 तक जाना चाहिए था, लेकिन 4.8 पे अगर सेटल हो गया, तो 5 minus 4.8 gives me a error of 0.2. और ये जो error है, इसे हम बोलते हैं steady state error. Okay. और इसको डिफाइन करने का जो तरीका है, दैट इज द एरर दैट इज देयर इन द सिस्टम व्हेन टाइम रीचेस इनफिनिटी. बिकॉज हम स्टेडी स्टेट रेस्पॉन्स, यानी जो स्टेडी स्टेट पार्ट है सिस्टम का, हम ये मान के चलते हैं वंस द सिस्टम हैज एंटर्ड इनटू स्टेडी स्टेट, दैट रेस्पॉन्स इज गोइंग टू कंटिन्यू टिल इन्फिनिटी. जब तक हम उसको इनपुट देते चले जाएंगे, वो अब उसी स्टेडी स्टेट में होल्ड ऑन करेगा, राइट? तो हम स्टेडी स्टेट को, जो स्टेडी स्टेट का जो एरर है, उसे अगर हमें डिफाइन करना होता है, तो हम ये कहते हैं कि जब टाइम टी टेंड्स टू इंफिनिटी पे जाके डिजायर्ड और एक्चुअल आउटपुट के बीच में क्या फर्क है या कितना डेविएशन है, उसे हम स्टेडी स्टेट एरर बोलते हैं, ठीक है? तो अगर मेरे पास कोई एरर की इक्वेशन है इन टर्म्स ऑफ टाइम, दैट इज ई टी अगर है, तो स्टेडी स्टेट एरर जो मेरा होगा वो होगा लिमिट t tends to infinity et, यानी टाइम जब इनफाइनाइट हो जाता है तब मेरे सिस्टम में कितना एरर है. और एरर से क्या मतलब है? द डिजायर्ड आउटपुट माइनस द एक्चुअल आउटपुट. ओके, सो स्टेडी स्टेट रेस्पॉन्स, द रेस्पॉन्स ऑफ द सिस्टम व्हेन टाइम रीचेस इंफिनिटी, द स्टेडी स्टेट आउटपुट व्हेन कंपेयर्ड टू द इनपुट गिव्स एन इंडिकेशन ऑफ एक्यूरेसी ऑफ द सिस्टम. If the steady state output does not exactly agree with the input, then the system is said to have a steady state error, and it is defined as ESS equal to limit t tends to infinity et. That means जो भी आपकी error की equation होगी, अगर उसपे आप limit लगाओगे t tends to infinity, then whatever calculated value you get, it is called that is going to give you the steady state error of the system. Is this much part clear? Yes or no? Yes, ma'am. Okay. Now, because we are all talking everything in terms of Laplace, हम S domain में बात करते हैं, तो अभी हम इसका analysis भी S domain में करेंगे. And we'll find out an expression for steady state error in the S domain. ठीक है, तो अभी हम एक सिस्टम का एग्जाम्पल लेके चलते हैं. You see the block diagram, that is G1 into G2, एक हमारे पास forward system है. उसको हमने unity feedback configuration में लगा रखा है. R is the reference input that we are giving, and E is the error, that is R minus the output that we have. ठीक है, तो यहाँ पर G1 into G2 को मैंने G से सब्स्टिट्यूट कर दिया है, ओके, फॉर सिंपलिसिटी, इंस्टेड ऑफ राइटिंग अगेन एंड अगेन G1 into G2, आई हैव यूज्ड अ जनरल टर्म G फॉर द फॉरवर्ड सिस्टम. तो अब हम ये मान के चलते हैं हमारे पास एक सिस्टम है G, जिसे हमने यूनिटी फीडबैक कॉन्फिग्रेशन में लगाया है. उसका जो ट्रांसफर फंक्शन है, दैट इज C अपॉन R, उसको हम G कह रहे हैं. Okay, and R is actually the reference input and E is the error signal. ठीक है, so error signal मैं कैसे निकालूंगी? Error signal will be reference minus output. Okay, then what is output? Output we can say that it is the transfer function multiplied by the reference. यहाँ से देखो, first equation से चलो आप. I would request all of you to keep a copy along with you and go along with the flow. Okay, go on doing this along so that things will be more clear to you.
So now I have the transfer function TS is equal to C upon R, which is equal to G1 into G2 upon 1 plus G1 into G2. ये हमारा unity closed feedback configuration है, उसका transfer function है. G1 into G2 को मैं G से replace कर दे रही हूँ for simplicity. तो मेरा transfer function जो है वो बन जाता है C upon R is equal to G upon 1 plus G. Okay. Then I have, because now I am concerned with the error signal. So error, mera error signal ka jo formula hoga, that will be reference from the figure I know, that will be reference minus the output. Okay, so R minus C is the error signal. C ko first equation se main replace kar sakti hu, T into R, or you can say transfer function multiplied by the response. So my equation changes to RS minus T into R. Okay, R comes out common, I get 1 minus TS. So error expression will be RS into 1 minus, now TS, agar main ye G1, G2 ko maine G se replace kar diya hai, to mera TS ban jata hai G upon 1 plus G. Isko main solve karti hun, to finally, mere paas jo error ka expression aata hai, wo aata hai R upon 1 plus G. Is this expression clear to all of you? Isko dekho dhyan se, any doubt in this? Is it correct? Then make the third line se repeat kar do please. Okay. See, ye second wala part clear hai. E is RS into 1 minus TS. Yes, ma'am. Acha, TS kya hai? G1, G2 upon 1 plus G1, G2? Yes? Yes, ma'am. और G1 into G2 को मैं G से replace करती हूँ, तो ये G upon 1 plus G बन जाएगा? Yes? Yes, ma'am. तो वो value जब मैं इसमें TS में place करूँगी, तो expression error का क्या बन जाएगा? RS into 1 minus G upon 1 plus G? Okay. उसी को मैंने solve कर दिया, G cancel हो जाएगा, finally आपके पास answer बचेगा RS into 1 upon 1 plus G. Is this clear? Okay. और किसी को कोई doubt? Anybody else who did not understand how we got this? Should we proceed? Yes, ma'am. Okay. So finally, we have got the expression of error in terms of Laplace, that is response or the reference output R, reference input, jise hum bolte hain, R upon 1 plus GS, and G is my system transfer function. Okay. So now what we do? If I have to obtain the steady state error, jab mujhe Laplace ke terms mein baat karni hoti hai, toh there is something called final value theorem. This final value theorem is actually a theorem, you can say, or a formula or a property that is well defined in the Laplace domain. Ye kya kehta hai ke limit t tends to infinity et is equal to limit s tends to 0 s into es. Yane time domain ka Laplace domain ka jo equivalent hai, wo final value theorem define karta hai. Agar time t tends to infinity ka value एरर सिग्नल का मुझे कैलकुलेट करना है तो एस डोमेन में जो उसका फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा लिमिट एस टेंड्स टू जीरो एस इनटू ईएस. ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है व्हिच इज कॉल्ड फाइनल वैल्यू थ्योरम इन द लाप्लास डोमेन. इसे याद रखना है आपको, यू हैव टू रिमेंबर दिस बाय हार्ट दैट द कन्वर्जन फ्रॉम टाइम डोमेन टू लाप्लास डोमेन फॉर द फाइनल वैल्यू थ्योरम स्टेट्स दैट लिमिट टाइम t tends to infinity et is equal to limit s tends to 0 s into es. Now we know that steady state error, this is steady state error, the first term that you see. Yani ke time t is equal to infinity pe mera error kitna aega, usko main steady state error bolti hu. Ab usi ko jab mujhe Laplace mein convert karna hoga, to mera formula ban jayega limit s tends to 0 s into es. ES मैंने लास्ट स्लाइड में कैलकुलेट किया है
जो मुझे मिला r अपॉन 1 प्लस g. तो ये जो फाइनल वैल्यू थ्योरम का फॉर्मूला था, अब मैं इसमें e की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देती हूँ, तो मेरे पास स्टेडी स्टेट एरर का जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला निकल के आया वो बन गया लिमिट s टेंड्स टू जीरो s इंटू आर एस अपॉन 1 प्लस जी एस. ये समझ में आया सबको? Anybody who did not follow this? Yes or no? Yes, ma'am. Any doubt till here? Okay. So first thing is that you have to remember this formula. Okay. This is the most general formula for any given input. For any system, that is, remember the configuration is unity feedback. अगर मैंने feedback में भी कोई gain लगा दिया, मान लो मैंने h लगा दिया, तो फिर आप closed loop का जो system बनता है, वो g upon 1 plus gh बनेगा. So that you have to keep in mind. यहाँ पर ये जो formula निकल के आया है, that is for this kind of a system where we are having a unity feedback type of configuration. आपको जिस भी तरह का configuration is क्वेश्चन में दिया होगा, द फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू डू इज कैलकुलेट द एक्सप्रेशन फॉर एरर. ओके, एरर का एक्सप्रेशन पहले आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ द गिवन क्वांटिटीज. जैसे मान लो अगर फॉरवर्ड में जी है, बैकवर्ड में एच लिखा हो मान लो, ओके, तो जी और एच के टर्म्स में पहले आपको ई का एक्सप्रेशन निकालना पड़ेगा. वॉट एवर कॉन्फिगरेशन इज गिवन, उसे सॉल्व करके पहला स्टेप जो आपको करना है वो ये होगा कि आप E का एक्सप्रेशन निकालोगे. E का एक्सप्रेशन जो आपके पास आएगा वो R और G के टर्म्स में आएगा, ठीक है, और इस पे आप फाइनल वैल्यू थ्योरम अप्लाई करोगे, दैट इज लिमिट S टेंड्स टू जीरो S इनटू ES. तो जो भी ES का एक्सप्रेशन आया था उसमें हम S को मल्टीप्लाई करेंगे और फिर उसके बाद हम ये वैल्यू निकालेंगे कि हमारे पास जो भी पर्टिकुलर टाइप का इनपुट था उसके लिए स्टेडी स्टेट एरर कितना होगा. अब कैसे निकालेंगे, लेट अस सी दैट. We are taking the first case as a unit step input. ये हमें पता चल गया अभी तक जो हमने देखा कि हमारे पास एक सिस्टम है जिसे हमने unity feedback configuration में लगा रखा है, उसके steady state error का standard formula है limit s tends to zero s into rs upon 1 plus gs. अब मैं आपको एक additional information ये दे रही हूँ कि जो मैंने input दिया था system को वो unit step था. अगर मेरा जो इनपुट है वो यूनिट स्टेप है, इसका मतलब आरएस की वैल्यू हो गई 1 अपॉन एस, और उस 1 अपॉन एस को मैं स्टेडी स्टेट एरर के फॉर्मूला में प्लेस कर देती हूं, यानी कि लिमिट एस टेंड्स टू 0 एस अपॉन 1 प्लस जी मल्टीप्लाइड बाय 1 अपॉन एस. सो एस एंड एस गेट्स कैंसिल्ड आउट, आई एम लेफ्ट विद द एक्सप्रेशन लिमिट एस टेंड्स टू 0 1 अपॉन 1 प्लस जीएस. ओके, 1 और 1 कांस्टेंट्स हैं तो लिमिट ऑब्वियसली जो s के टर्म्स में होगा एक्सप्रेशन उसी पे लिमिट लगेगी, तो मैं उसको रिड्यूस करके लिख सकती हूँ ess, यानी कि स्टेडी स्टेट एरर इज इक्वल टू 1 अपॉन 1 प्लस लिमिट s टेंड्स टू 0 इनटू gs. और ये जो एक्सप्रेशन आया लिमिट s टेंड्स टू 0 इनटू gs, इसे मैंने नाम दिया kp, व्हिच इज कॉल्ड एज स्टैटिक पोजिशन एरर कोफिशिएंट. तो जो ess यानी कि यूनिट स्टेप इनपुट के लिए स्टेडी स्टेट एरर का जो फॉर्मूला बना वो बनता है 1 अपॉन 1 प्लस kp, वेयर kp इज इक्वल टू लिमिट s टेंड्स टू 0 इनटू gs, एंड kp इज गिवन द नेम एज स्टैटिक पोजीशन एरर कोफिशिएंट. इज दिस पार्ट क्लियर टू एवरीबॉडी? यस मैम. एनीथिंग दैट यू डिड नॉट अंडरस्टैंड इन दिस? I can hear only one response. What about the others? Is it clear or not? Yes, yes. Yes? Avantika? Avantika Garg? Yes, ma'am. Ma'am, oh, clear. Clear? Hai? Okay. Yes, ma'am. Let's move further then. So now next part में हमने क्या किया, हमने पहले जो इनपुट लिया था अब मैं उस इनपुट को चेंज कर देती हूँ.
और अब मेरा इनपुट जो है वो रैंप इनपुट बन गया है. तो मैंने आर एस जो है जो पहले 1 अपॉन एस डाला था, अब मैं उसे 1 अपॉन एस स्क्वायर डाल रही हूँ, बिकॉज द लाप्लास ऑफ रैंप इज 1 अपॉन एस स्क्वायर. ठीक है, तो सिमिलरली सेम फॉर्मूला में जहां पहले मैंने मल्टीप्लाई किया था 1 बाय एस से, अब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगी 1 बाय एस स्क्वायर से. एंड देन व्हेन आई सॉल्व इट आई गेट द फॉर्मूला लिमिट एस टेंड्स टू 0 1 अपॉन एस प्लस एस इंटू जी एस. देखो ये एस और एस कैंसिल हो जाएगा, नीचे जो आपके पास बचेगा दैट विल बी एस प्लस जी एस इंटू जी एस. ठीक है, डोंट गेट कंफ्यूज, ये एक एस बाय मिस्टेक, दिस इज कमिंग एक्स्ट्रा ओवर हियर. ओके, सो दिस आई विल करेक्ट एंड देन सेंड इट टू यू. लिमिट एस टेंड्स टू 0 1 अपॉन एस प्लस जी एस विल बी द फॉर्मूला फॉर दिस पर्टिकुलर रैंप इनपुट. ठीक है, अब मैं इसमें अगर 0 सब्स्टिट्यूट करती हूँ तो s इज इक्वल टू 0, ये टर्म तो 0 हो जाएगी, मेरे पास क्या बचा 1 अपॉन लिमिट s टेंड्स टू 0 s इनटू gs, और इसे मैंने नाम दिया 1 अपॉन kv, वेयर kv इज द स्टैटिक वेलोसिटी कॉएफिशिएंट, जिसे मैंने कहा लिमिट s टेंड्स टू 0 s इनटू gs, इसे मैंने kv वेरिएबल से सब्स्टिट्यूट कर दिया है. इतनी बात समझ में आई? Any problem here? No, ma'am. Okay. So similarly, we can do the parabolic input also. Parabolic में RS will become 1 upon S cube. ठीक है. Similarly, मैं limit अगर apply करूँगी, तो मेरे पास यहाँ पर 1 upon KA, यानी के static acceleration constant जो आएगा, वो बन जाएगा 1 upon KA, that is limit S tends to 0, S square into GS. ठीक है. तो ये तीन पार्ट क्लियर हुए आपको, केपी केवी एंड के ए, हाउ वी आर गेटिंग दीज? एनीबडी हु डिड नॉट अंडरस्टैंड दिस प्लीज लेट मी नो. आर दीज थ्री पार्ट्स क्लियर टू यू? Kshitij, Kshitij Kashyap. Yes, ma'am. Are these three points clear? Yes. Okay. Anirudh Sharma. Rule number 29. Anirudh Sharma. शिवम, शिवम महाजन, समृद्धि, समृद्धि बत्रा, आयुष भट्टाचार्य. Yes, ma'am. Are these three points clear to you? Yes, ma'am. Okay. So the others, they are not answering. Let us see. Okay. Now, very useful information that we can actually get from these expressions of various types. मैंने आपको कुछ standard formulas इसमें लिख के दिए हैं. That is, if we have a type zero system, then the position error error, that is steady state error, is 1 upon 1 plus kp. Okay, for ramp input it is infinity, and for parabolic input it is again infinity. For type 1 system, agar unit step input hai to steady state error 0 hoga, agar ramp input hai to 1 upon kv hoga, aur agar mere paas parabolic input hai तो स्टेडी स्टेट एरर इनफाइनाइट होगा. नाउ व्हाट डू वी मीन बाय टाइप 0, टाइप 1 एंड टाइप 2 सिस्टम्स? हु इज गोइंग टू टेल मी व्हाट डू वी मीन बाय टाइप 1, टाइप 2 एंड टाइप 0? मैम 0 पोल टाइप 0, 1 पोल टाइप 1.
one pole? Type one. Where one pole? Ma'am, it is the basically the amount of poles in the system as at origin. Yes, it is the number of poles at origin. If you remember, हमने order और type ये दो चीजें पढ़ी थी. Order means total number of poles and type means number of poles at origin. यानी कि कितने roots s is equal to zero पे आते हैं. That is the type. Type zero का मतलब है कोई भी root उसका कोई भी pole s is equal to zero पे नहीं है. Type one का मतलब होता है कि एक pole ऐसा है जो s is equal to zero पे lie करता है. और टाइप टू का मतलब है कि दो रिपीटेड पोल्स जो है सिस्टम के वो s is equal to zero पर lie करते हैं. ठीक है, जस्ट टू रिमाइंड यू, although we have done this earlier. Now the point is, how do we verify these? So let us do one exercise. I have some examples over here. All of you please pick up your copies. The first question says that you have a transfer function TS plus 50 upon S cube plus 7S square plus 35S plus 50. सबसे पहला एग्जाम्पल है आपके पास 10S plus 50 upon S cube plus 7S square plus 35S plus 50. What is the order of the system? What is the order? Type 2. Three. एक एक करके बोलो, ऑर्डर क्या है? 2 होगा मैम. नो मैम, 3. 3 है मैम. 3. हाईएस्ट पावर ऑफ एस, दैट इज ऑर्डर. देखो थर्ड डिग्री की इक्वेशन है तो तीन रूट्स होंगे इसके. यस मैम. तो इसका मतलब तीन पोल हैं इस सिस्टम के, राइट? यस मैम. That means order is 3. लेकिन इसका कोई भी पोल s is equal to 0 पे नहीं है. Yes? Yes, ma'am. तो इसका मतलब type कौन सा हो गया? 0. 0. Number of poles 3 है, total number of poles. इसलिए मेरा system third order है. लेकिन कोई भी पोल इसमें origin पर lie नहीं करता है. इसलिए system का type जो है वो 0 है. सेकेंड वाला देखो आप, 10s upon 50 divided by s into s cube plus 7s square plus 35s plus 50. इसका ऑर्डर कितना हो गया? 4. ऑर्डर 4. यस. और टाइप कितना हो गया? 1. यस यस, वेरी गुड. थर्ड वाले एग्जांपल में ऑर्डर कितना हो गया? 5. यस. और टाइप कितना होगा? 2 होगा. यस, वेरी गुड. अब आप क्या करो, टेक द फर्स्ट एग्जाम्पल 10s plus 50 upon s cube plus 7s square plus 35s plus 50. इस एग्जाम्पल के लिए आपको ये तीनों चीजें निकालनी हैं. स्टेडी स्टेट एरर फॉर यूनिट स्टेप, स्टेडी स्टेट एरर फॉर रैंप इनपुट एंड स्टेडी स्टेट एरर फॉर पैराबोलिक इनपुट एंड वेरीफाई. अब ये टाइप जीरो सिस्टम है तो वेरीफाई करो कि क्या यही वैल्यूज आती हैं. अगर मैं यूनिट स्टेप देती हूँ तो 1/1 KP, अगर मैं रैंप देती हूँ तो इन्फिनिटी, और अगर पैराबोलिक इनपुट देती हूँ तो इन्फिनिटी. सॉल्व द फर्स्ट एग्जाम्पल एंड देन वेरीफाई एंड टेल मी, डू यू गेट द सेम आंसर और नॉट.